मैं कफ्ड एंडोट्रेकियल ट्यूब हूं। एनेस्थेसिया और इमरजेंसी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता हूं। मैं एक ऐसा ट्यूब हूं जो ट्रकिया के अंदर डाला जाता है ताकि पेशेंट का एयरवे सिक्योर रहे और उसे प्रॉपर ऑक्सीजन और वेंटिलेशन मिल सके। मेरे एंड पर एक इन्फ्लेटेबल कफ होता है और ये छोटा पायलट बलून उसे कंट्रोल करता है। जब मेरा कफ इन्फ्लेट होता है तो मैं एयरवे को सील कर देता हूं, जिससे एयर लीक नहीं होती और वेंटिलेशन इफेक्टिव होता है। मुझे ऑपरेशन थिएटर और आईसीयू में यूज किया जाता है। मैं पेशेंट की ब्रीदिंग को सेफ और कंट्रोल्ड रखता हूं।